गुड मॉर्निंग एवरीवन, दिस इज़ रेखा बरेठिया, वेलकम यू ऑल इन द मैथ्स ऑनलाइन क्लास फ्रॉम रीजनल ऑफिस जबलपुर. दिस इज़ द लास्ट एंड द सिक्स्थ सेशन ऑफ प्लेइंग विथ नंबर्स. डियर स्टूडेंट्स, इन दिस चैप्टर वी स्टडीड अबाउट फैक्टर्स, common factors, multiples, common multiples, prime factorization of the numbers, divisibility tests of different numbers, HCF, highest common factors of the numbers. And today we are taking the last topic, that is LCM of the numbers. So what is LCM? Lowest common multiple. Lowest common multiple is also known as LCM. L for lowest, C for common, M for multiple. As it says, lowest common multiple. So it is the multiple, and among the multiple, the lowest number is called lowest common multiple. You can write it as the lowest common multiple, LCM, of two or more given numbers is the smallest of their common multiples. That means if two and or more numbers are given, you have to find the multiples of those numbers, then find the common multiples, and then find the smallest common multiple among them. That will be the LCM of the given numbers. Let's see some of the examples how to find the LCM. Our question, first question is, find the LCM of 12 and 18. I am taking two numbers, 12 and 18. How to find the LCM of these two numbers? Let's see. First method. There are two methods to find the LCM. So I will tell you both the methods how to find the LCM. In first method, what you have to do, first find the prime factorization of 12 and prime factorization of 18. So let's find for 12 prime factorization. 12 kis se divide hoga? 2 se. So 2 6 12, again you got 6 is divisible by 2, to 2 se divide karenge, 2 se divide karenge, 2 3 is 6. Ab next number hai 3, 3 ko kis se divide karenge? 3 se. 3 ones are 3. So 12, we got the prime factorization of 12, 2, 3 and 2, 2 and 3. Then find the prime factorization of 18. 18 ka prime factorization nikalenge. 18 kis se divide hota hai? Kaun se prime number se? 2 se. So 2 nines are 18. Now you got 9. 9 किसके टेबल में आएगा? 3 के टेबल में आएगा. तो 3 से डिवाइड करिए. 3 3 इज़ आ 9. देन 3 3 इज़ आ प्राइम नंबर. 3 से डिवाइड करेंगे. 3 1 इज़ आ 3. इन दिस वे यू विल गेट द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 18. नाउ राइट 12 इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3. 18 इक्वल टू 2 multiply 3 multiply 3. Now what will be the LCM of these numbers? LCM is the multiplication of common and uncommon numbers. You see here in the prime factorization 2 is common and 1 3 is common. So, first write 2, multiply 3.
अब देखिए 12 में 2 और 3 लिख चुके हैं, बचा क्या 2, सो यू हैव टू राइट 2 हियर, मल्टीप्लाई 2, और 18 में क्या बचा है 3, सो 3 भी लिखेंगे एंड सबको मल्टीप्लाई कर देंगे। सो 2 3 6, 6 2 12, 12 3 36 विल बी द LCM। सो वंस अगेन सी LCM में क्या करना है आपको, जो कॉमन है उनको एक बार लिखना है, मल्टीप्लाई जो कॉमन नहीं है उनको भी मल्टीप्लाई करना है, सो यू विल गेट द LCM ऑफ द गिवन नंबर्स। दिस इज़ द फर्स्ट मेथड टू फाइंड द LCM एंड दिस इज़ यूज्ड मोस्टली व्हेन यू हैव टू फाइंड LCM एंड HCF बोथ इन वन क्वेश्चन। अगर किसी एक क्वेश्चन में हमें LCM भी निकालना है और HCF भी निकालना है तो हम इस मेथड से करते हैं। नेक्स्ट सी द नेक्स्ट मेथड, सेकेंड मेथड। सेकेंड मेथड में क्या करेंगे हम, सी वी विल राइट इन द सेम वे जैसे प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं वैसे ही करेंगे, लेकिन दोनों नंबर को साथ में लेंगे। देखो 12 and 18 लिख लेंगे। नाउ फाइंड अ नंबर, प्राइम नंबर ऐसा ढूंढना है जिससे दोनों नंबर डिवाइड हो जाएं। अगर दोनों होते हैं तो ठीक है, नहीं तो सिंगल नंबर से करना है। अब यहाँ देखो 12 and 18 किस नंबर से डिवाइड होंगे, 2 से, 2 के टेबल में आते हैं, सो राइट 2 हियर एंड 2 6 are 12, 2 9 are 18, देन 6 and 9, इसमें 6 2 से डिवाइड हो जाएगा तो फिर से एक बार 2 से कर देंगे, 2 3 are 6, लेकिन 9 डिवाइड नहीं होता है तो 9 डिवाइड नहीं होता है तो 9 को वैसे ही लिख देना है आपको। ये 9 जो है ना, ये हमने सेम 9 का 9 लिख दिया है। सो इफ़ नंबर इज़ नॉट डिविजिबल बाय एनी नंबर यू राइट इन द सेम वे। देन अब 3 और 9 आया, 3 और 9 किस प्राइम नंबर से डिवाइड होते हैं, 3 से, यस 3 से डिवाइड कर दो, 3 1s are and 3 3s are 9। हमें कब तक करना है, जब तक लास्ट में 1 नहीं आ जाए, अभी 3 बचा है सो फिर से 3 से डिवाइड कर देंगे, सो 3 1 का 1 आएगा, 3 1s are 3, यू गॉट 1 एट द लास्ट। नाउ द मल्टीप्लीकेशन ऑफ दीज नंबर्स विल बी द LCM, सो सी LCM इज इक्वल टू 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3, दैट इज इक्वल टू 36। अब बेटा आप लोगों ने देखा दोनों जगह हमने दो अलग अलग मेथड से किया, सेम फैक्टर्स, सेम नंबर्स मल्टीप्लाई हुए और सेम आंसर आया। ये जो नेक्स्ट सेकेंड मेथड है, दिस इज़ मोस्टली यूज, जो सेकेंड मेथड है ज़्यादा यूज़ होता है हमारे कोर्स में, फर्स्ट वाला मेथड हम कम यूज़ करते हैं, तो इसको आपको अच्छे से सीख लेना है। ओके, नाउ टेक सम ऑफ द क्वेश्चंस फ्रॉम एक्सरसाइज 3.7। क्वेश्चन नंबर 1, सी व्हाट इट सेज, रेनू परचेजेस 2 बैग्स ऑफ फर्टिलाइजर ऑफ वेट्स 75 kg and 69 kg। Find the maximum value of weight which can measure the weight of the fertilizer exact number of times. So what it says, रेनू एक लड़की है, उसने 2 फर्टिलाइजर के बैग खरीदे और एक बैग का वेट है 75 kg, दूसरे बैग का वेट है 69 kg। सो हमको एक ऐसा मैक्सिमम वेट निकालना है जो दोनों बैग्स को एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स में, एग्जैक्ट मतलब 2 बार या 4 बार या 5 बार रखने से दोनों बैग्स वेट हो जाए, दोनों बैग्स का वेट हो जाए। सो सी हियर व्हाट इज़ रिटन, फाइंड द मैक्सिमम, मैक्सिमम निकालना है,
मैक्सिमम मींस बड़ा, बड़ा मींस हाईएस्ट। तो हाईएस्ट निकालना है तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा HCF। HCF क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। सो व्हेन एवर इट इज टोल्ड दैट यू फाइंड द मैक्सिमम देन यू यूज HCF। सो फॉर फाइंडिंग मैक्सिमम वेट फाइंड द HCF ऑफ 75 एंड 69। और बेटा आप लोग अब तक पढ़ चुके हैं कि HCF कैसे निकालते हैं, 75 और 69 का HCF कैसे निकालेंगे। फर्स्ट फाइंड द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 75, देन फाइंड द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 69। लेट्स सी, 75 लास्ट में 5 है, वंस प्लेस डिजिट इज 5, सो डिवाइडेड बाय 5। 3 से भी कर सकते हैं, 7 प्लस 5 कितना होता है 12, तो ये नंबर 3 से भी डिवाइड होता है, तो 3 से कर लेंगे हम पहले। हम किसी भी नंबर से पहले कर सकते हैं, किसी से भी बाद में कर सकते हैं। 3 से करेंगे तो 3 टू ज़ा 6, 3 फाइव ज़ा 15, 25। नाउ डिवाइड बाय 5, 5 फाइव ज़ा 25, देन बाय अगेन 5, 5 वन ज़ा। नाउ टेक 69, 9 प्लस 6 इज 15, इट इज़ डिविजिबल बाय 3। 2 से तो नहीं होगा क्योंकि लास्ट में 9 है, तो 3 से करेंगे, 3 टू ज़ा 6, 3 थ्री ज़ा 9। अब आया 23, आपको पता है कि 23 क्या है, 23 प्राइम नंबर है, तो इसको 23 से डिवाइड कर देंगे, 23 वन ज़ा 23। नाउ राइट द फैक्टर्स, 75 इज इक्वल टू 3 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5 and 69 is equal to 3 multiply 23. So what is common in between these 3? So HCF is 3. Therefore the maximum value of weight required is 3 kg. Okay, next, see the next question. Yes, what does it says? The question says, three boys step off together from the same spot. Their steps measure 63 centimeter, 70 centimeter, 77 centimeter respectively. What is the minimum distance each should cover so that all can cover the distance in complete steps? तीन लड़के हैं, एक ही टाइम पे एक जगह से चलना शुरू कर रहे हैं, लेकिन उनके स्टेप्स का डिस्टेंस डिफरेंट है। कितना है, 63 सेंटीमीटर, 70 सेंटीमीटर और 77 सेंटीमीटर। आपको क्या फाइंड करना है, यू हैव टू फाइंड द मिनिमम डिस्टेंस, मिनिमम डिस्टेंस सो दैट ईच कुड कवर द डिस्टेंस इन कंप्लीट स्टेप। तो मिनिमम निकालने के लिए, अब मिनिमम, मिनिमम मतलब छोटा, छोटा मतलब लोएस्ट, लोएस्ट स्मॉलेस्ट। सो लोएस्ट निकालने के लिए क्या यूज़ करेंगे आप, LCM। LCM इज लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। सो यहाँ पे यू हैव टू यूज़ LCM। व्हाट यू हैव टू डू, फाइंड द LCM ऑफ 63, 70 एंड 77। नाउ आई टोल्ड यू हाउ टू फाइंड द LCM, ड्रॉ द लाइंस, write the three numbers 63, 70 and 71. Now see children, 63, 70 or 77 किस टेबल में आता है, 7 के में आता है, तो हम 7 से डिवाइड कर देंगे, 7 9s are 63, 7 10s are 70 and 7 11s are 77. Now अब देखो, 9 है, 10 है और 11 है, कोई एक कॉमन नंबर से नहीं डिवाइड हो रहा है, तो आप पहले 2 से भी ले सकते हैं या पहले 3 से ले सकते हैं। सो आई एम टेकिंग 3, 3 से डिवाइड करेंगे, 3 3 ज़ा 9, 10 डिवाइड नहीं होता तो 10 का 10 लिखा जाएगा, 11 डिवाइड नहीं होता है तो 11 का 11 लिखा जाएगा। फिर से 3 से कर दे रहे हैं, 3 1 ज़ा 3, 10 डिवाइड नहीं होता है तो 10 का 10, 11 का 11। अब 10 और 11,
पहले 10 देख लेते हैं। 10 किससे डिवाइड होगा? प्राइम नंबर, ऐसा प्राइम नंबर जो 10 को डिवाइड करता है, 2। सो 2 से कर देते हैं, 1 का 1, 2 5 इज़ 10 और 11 का 11। फिर किससे करेंगे? 5 से, 5 1 का 1 और 5 1 इज़ 5, 11 का 11। नेक्स्ट, अब देखो दो नंबर की जगह हमें 1 मिल गया, अब एक और नंबर बचा है, क्या है वो? 11। और 11 क्या है? प्राइम नंबर, तो इसको हम 11 से डिवाइड कर देंगे। सो 1 1 एंड 11 1 11। नाउ द मल्टीप्लिकेशन ऑफ ऑल द नंबर्स इन फ्रंट यू गॉट यू विल बी द एलसीएम ऑफ दिस। सो एलसीएम इज इक्वल टू 7 × 3 × 3 × 2 × 5 × 11, दैट इज इक्वल टू 6930। सो द डिस्टेंस, देयरफॉर द मिनिमम डिस्टेंस इज 6930 सेंटीमीटर। अंडरस्टूड? ओके, नेक्स्ट मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट इज सेज चिल्ड्रेन, दीज आर वेरी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, दे आर ऑलवेज आस्क्ड, सो प्लीज सी क्लियरली। डिटरमाइन द स्मॉलेस्ट 3-digit नंबर विच इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 6, 8, 12। आपको स्मॉलेस्ट 3-digit नंबर निकालना है। 3-digit नंबर सबसे छोटा और किस किस से डिवाइड होना चाहिए? 6 से, 8 से और 12 से, तीनों से डिवाइड होना चाहिए। सो फर्स्ट व्हाट यू विल डू, फर्स्ट फाइंड द एलसीएम ऑफ 6, 8 एंड 12। सो टेक 6, 8, 12, 6, 8, 12, तीनों नंबर 2 से डिवाइड होते हैं, 2 से डिवाइड कर दीजिए। 2, 3 इज़ 6, 2, 4 इज़ 8, 2, 6 इज़ 12। देन वंस अगेन बाय 2, 3 डिवाइड नहीं होता तो 3 का 3, 2, 2 इज़ 4, 2, 3 इज़ 6। देन वंस अगेन बाय 2, 3 का 3, 2, 1 इज़ 2 एंड 3 का 3। अब 3 से डिवाइड कर देंगे तो 3, 1 इज़ 3, 1 का 1, 3, 1 इज़ 3। सो एलसीएम इज 2 × 2 × 2 × 3, दैट इज इक्वल टू 24। नाउ you got the LCM, now write the smallest 3-digit number. Smallest 3-digit number likhna hai. Smallest 3-digit number is equal to 100. Ab kya karenge? Ye jo smallest 3-digit number aaya hai, isko LCM se divide karna hai. So divide, 100 ko hum kisse divide karenge? 24 se. सो 24 4 से अगर मल्टीप्लाई करेंगे यू विल गेट 96, माइनस कर दो यू विल गेट 4। नाउ द रिक्वायर्ड नंबर इज इक्वल टू, जब हमें स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है दैट मींस जो स्मॉलेस्ट नंबर है हमें उसमें कुछ प्लस करना है, तो 100 अपना स्मॉलेस्ट नंबर है, 100 अपना स्मॉलेस्ट नंबर है और 100 में प्लस करेंगे, क्या प्लस करेंगे? जो नंबर 20 आया था एलसीएम, एलसीएम में से रिमाइंडर, यानी ये 24 − 4, रिमाइंडर 4 आया था। सो 100 + 24 − 4, 24 − 4 इज़ 20, सो 100 + 20, सो यू विल गेट 120। सो 120 इज़ द स्मॉलेस्ट 3-digit number which is exactly divisible by 6, 8 and 12. You can check, 6 se divide karenge to 6 × 2 = 12, 20 × 0 = 0, so 6 × 20 = 120, 120 aayega. 8 se check kar lo, 8 × 1 = 8 aur bachega 4, 8 × 5 = 40, yani 8 × 15, 12 × 10. So this 120 is divisible by all the three numbers 6, 8 and 12. Okay, next question. Determine the greatest 3-digit number exactly divisible by 8, 10, 12.
ओके, पिछले क्वेश्चन में, लास्ट क्वेश्चन में हमने क्या निकाला था? स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर निकाला था. अब हमें निकालना है ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर जो 8, 10 और 12 से डिवाइड होता है. तो सिमिलर है लेकिन थोड़ा सा चेंज होगा. क्या चेंज है लिखते हैं. सबसे पहले क्या करना है, 8, 10 और 12 का एलसीएम फाइंड करेंगे. देन फाइंड द एलसीएम. 8, 10, 12 किस से डिवाइड होगा? 2 से. 2 4 ज़ा 8, 2 5 ज़ा 10, 2 6 ज़ा 12. फिर से 2 से कर दीजिए. 2 2 ज़ा 4, 2 5 का 5 रहेगा. 2 3 ज़ा 6. फिर से एक बार 2 से करेंगे. 2 1 ज़ा 5 का 5, 3 का 3, क्योंकि 5 और 3 2 से डिवाइड नहीं होते. आप किस से कर देंगे? 3 से. 1 1 रहेगा, 5 5 रहेगा और 3 1 ज़ा 3. आप किस से करेंगे? 5 से. 1 ज़ा 5. सो यू गॉट 1 इन द लास्ट. नाउ मल्टीप्लाई ऑल द प्राइम नंबर्स विच यू हैव डिवाइडेड. मल्टीप्लाई करेंगे सो एलसीएम इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 5. सो एलसीएम यू गॉट 120. नाउ वॉट यू हैव टू फाइंड ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर. सो राइट द ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर. ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर इज 999. अब 999 में अगर हम कुछ प्लस करते हैं तो वो 4 डिजिट नंबर बन जाएगा. तो हमें प्लस नहीं करना है, इसमें हमें कुछ माइनस करना है. और क्या माइनस करना है? तो हम जैसे लास्ट क्वेश्चन में किया था वैसे ही करना है. जो ग्रेटेस्ट नंबर है उसको एलसीएम से डिवाइड करेंगे. ओके, 999 को एलसीएम कितना है? 120. डिवाइड कर दो. 8 ज़ा 960. माइनस करेंगे यू विल गेट 39. अब द रिक्वायर्ड नंबर इज इक्वल टू, इसमें हमें क्या करना है? जो ग्रेटेस्ट नंबर है उसमें से जो रिमाइंडर आएगा वो माइनस कर देना है. सो 999 माइनस 39 दैट इज इक्वल टू 960. सो इन दिस वे यू विल गेट द ग्रेटेस्ट नंबर. क्या चेंज है? अगर हमें स्मॉलेस्ट फाइंड करना है तो ऐड करना है तो डिवाइज़र माइनस रिमाइंडर करके ऐड करते हैं. और अगर ग्रेटेस्ट फाइंड करना है, ग्रेटेस्ट मतलब ग्रेटेस्ट नंबर में से माइनस करना है, तो हम डायरेक्ट रिमाइंडर माइनस करेंगे. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. फाइंड द लीस्ट नंबर विच व्हेन डिवाइडेड बाय 6, 15, 18 लीव रिमाइंडर 5 इन ईच केस. अब हमें ऐसा स्मॉलेस्ट नंबर, लीस्ट मतलब स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है जो 6 से डिवाइड करेंगे, 15 से और 18 से. तो हर बार रिमाइंडर कितना बचना चाहिए? 5. तो हियर व्हाट इज आस्क्ड, फाइंड द लीस्ट नंबर. लीस्ट मतलब स्मॉलेस्ट. स्मॉलेस्ट तो हमें जब स्मॉलेस्ट निकालना है तो क्या निकालना है? एलसीएम. सो फर्स्ट फाइंड द एलसीएम ऑफ 6, 15 एंड 18. डिवाइड बाय 2, 2 3 ज़ा 6. 15 डिवाइड नहीं होता तो 15 का 15. 2 9 ज़ा 18. देन डिवाइड बाय 3. 3 1 ज़ा 3. 3 5 ज़ा 15. 3 3 ज़ा 9. एंड फिर से 1 3 से डिवाइड कर देंगे हम. 1 का 1. 5 का 5. 3 1 ज़ा 3. देन 5 से. 1 का 1. 5 1 ज़ा 5. 1 का 1. सो एलसीएम इज इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 5 दैट इज इक्वल टू 9, 9 0 90. यू सी, therefore the required number will be equal to 90 plus 5. जब आपको रिमाइंडर दिया है और आपको ऐसा नंबर निकालना है तो क्या करना है? आपको जो एलसीएम आया है उसमें रिमाइंडर को प्लस कर देना है.
So 90 plus 5 is equal to 95. 95 is the least number which is divisible, divided by 6, 15, 18 leaves remainder 5 in every case. 95 ही ऐसा number होगा जो तीनों number से आप divide करेंगे और last में आपको 5 remainder बचेगा. Next question. Find the LCM of following numbers. A part is 9 and 4 and B part is 6 and 18. Okay, let's take a part 9 and 4. 9 और 4 को हम एक साथ लिखेंगे. 9 and 4. You can see 4 is divisible by 2, so divide by 2. 9 का 9, 2 2's are 4. Once again divide by 2, 9 का 9, 2 1's are 2. अब 9, 9 किस prime number से divide होता है? 3 से, so 3, 3's are 9, 3 1's are 3. 3 से फिर से, 3 1's are 3. So LCM is equal to 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3. That is equal to 36. Check the B part. 6 and 18, right? 6 and 18, 6 और 18 दोनों किससे डिवाइड होता है? 2 से. So 2 से करेंगे, 2 3s are 6, 2 9s are 18. 3 and 9 both are divisible by 3. So 3 से करेंगे, 3 1s are 3, 3 3s are 9. फिर से 3 से करेंगे, 3 1 का 1 आएगा and 3 1s are 3. So LCM is equal to 2 multiply 3 multiply 3, that is equal to 18. Okay students, hope you understood how to find LCM and how to do problems related to LCM. What problems? Okay, thank you.